दोस्तों आप देख सकते हैं मेरे पास आज बाइक है अपाची RTR 160 सीसी। ये न्यू मॉडल बाइक है, अभी देख सकते हैं यहाँ पे FI वर्जन बाइक है। यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा इंजेक्टर वगैरह सब लगा हुआ है। इसमें एक जो छोटा सा समस्या आ गया बाइक के अंदर, देखो मैं चाबी ऑन करके दिखा देता हूँ। अभी बाइक ज़्यादा चली भी नहीं है। यहाँ पे आपको मीटर में देखने को मिलेगा 5000 कुछ किलोमीटर अभी चली हुई है। अब मैं जब इसे स्टार्ट करता हूँ तो इसमें से आवाज़ आएगा बाइक में से। आप देखेंगे इसमें हल्का सा किन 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 सा आवाज़ आ रहा है, जो कि इसके टैपिड नोज जो है वो आवाज़ कर रहे हैं। आपको इसमें अच्छे से सुनाई देगा। मैं पास कर रखा हूँ इंजन की मोबाइल। इसमें एक टिक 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 करके आवाज़ आ रहा है बाइक के अंदर से। उस आवाज़ को मुझे ख़त्म करना है। उसके लिए मुझे क्या करना पड़ेगा, इस बाइक को टंकी वगैरह सब हटाना पड़ेगा। इस वजह से मैं इसे पहले ओपन कर लेता हूँ पूरा। इसमें काफ़ी ज़्यादा समस्या होगा ओपन करने में। यहाँ पे सीट इसका ओपन होगा। मैंने कवर खोल दिया था, मैंने सोचा पूरा ओपन करके दिखा देता हूँ कैसे कैसे ओपन करना है। यहाँ से खींचूंगा एक हाथ से, पीछे पे गद्दी उठाओ, सीट उठाओ। अब 12 mm से बोल्ट खोलना टंकी का। अब इस साइड से इसका कवर को भी ओपन कर लेता हूँ, जो कि हमारा इस साइड में एयर फिल्टर होता है बाइक का। यहाँ से पकड़ खींचूंगा। बिना डेरे खोलना चाहिए, पता है, अगर डेरोगे तो टूट टाट जाएगा। ये मत सोचना, खींच देना पकड़ के। अब यहाँ से मैं इसके सारे तार को हटाता हूँ। कहाँ कहाँ से हटेगा वायर, देखते हैं टंकी के नीचे कहाँ दे रखा है। एक तो देख सकते हैं यहीं पे दे रखा है, टंकी के साथ में लगा हुआ है। इसे हटा देता हूँ। और भी पाइप वगैरह बहुत से हैं इसके अंदर। एक चीज़ सही दे रखा है, सारा कनेक्शन इसके यहीं पे कर रखा है। बस यहीं से हटा दो वायर, पूरा निकल जाएगा अंदर। इसमें इंजेक्टर वाला भी मुझे हटाना पड़ेगा। जो इंजेक्टर का वायर पेट्रोल जहाँ से सप्लाई होता है उसे हटाना पड़ेगा। काफ़ी अंदर दे रखा है वो। यहाँ पे अंदर देखने को मिलेगा, इस जगह पे है नीचे। उसको मैं हटा देता हूँ पैर। ये देख सकते हैं मैंने उसे निकाल दिया है। ये था दोस्तों, मैंने इसका टैंक को हटा दिया है। पहले हम इसको ओपन करेंगे, एक नटिए और एक नटिए। उसके लिए हमारा 17 नंबर का फ्लैट रिंच का आवश्यकता पड़ेगा। यहाँ पे ये है, इसमें मुझे टाइट करना है। यही ये देख सकते हो दोस्त, काफ़ी ये आवाज़ इसी का है। काफ़ी ढीला भी मैं सुना के दिखाता हूँ। माहौल इस समय शांत है। ओपन करना पड़ेगा। एक 10 नंबर के एलंकी से इसको हम ओपन करेंगे। यहाँ पे ये देख सकते हैं मैंने इसे ओपन कर दिया। अब यहाँ पे 17 नंबर का बोल्ट नट रहता है, मैग्नेट को घुमाने के लिए गोटी लगाना पड़ेगा। ये मैं लगा दिया। यहाँ पे टामी भी लगाना पड़ेगा और फिर यहाँ से हमें खोलना है। ये भी खुल गया, ये भी 17 नंबर का है। अब यहाँ पे हमें इस छेद के अंदर मुझे देखना है टी। वहाँ पे मतलब छेद में टी लाना है। अगर वो टी आ जाएगा तो वहीं पे टाइमिंग हमारा, मतलब टाइमिंग देखना टी का। दोस्तों इसके अंदर जो है काफ़ी ज़्यादा डॉट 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 मैग्नेट के अंदर है, डॉट डॉट बने हुए हैं। तो इस वजह से टी देखने में दिक्कत हो रहा है। इसके लिए मैं क्या करता हूँ, आसान तरीका एक और है। इससे इस साइड में आके इसका जो स्पार्क प्लग है इसको ओपन कर लेता हूँ, जिससे कि हमें आसानी से पता चल जाएगा इसका टॉप बाइक का। जो पिस्टन इसका अगर हमारा ऊपर की साइड में रहेगा दिख जाएगा इसमें आसानी से। अब इस जो सुराख आपको दिख रहा है प्लग वाला, इसमें पेचकस डाल के देख लेना है पिस्टन टॉप पे है कि नहीं है। और फिर लग रहा है टॉप पे, क्योंकि पेचकस अंदर ज़्यादा नहीं जा रहा है। वो मैं और अच्छे तरीके से चेक कर। पिस्टन हमारा दोस्तों टॉप पे है। पिस्टन इसमें नज़र आ रहा है, लेकिन ब्लैक हो चुका है पिस्टन ना, क्योंकि यहाँ पे आग जलते ही पिस्टन ब्लैक हो चुका है। इस वजह से दिखेगा नहीं। अगर वाइट कलर होता फिर पता चल जाता। अब मैं यहाँ पे आपको दिखाता हूँ इस छेद के अंदर क्या दिख रहा है। यहाँ पे भी एक टी नज़र नहीं आ रहा, लेकिन टी के उसका हल्का सा नज़र आएगा, जो कि मैं इस सुराख में आपको दिखेगा। ये इस साइड में है।
यहाँ पे हल्का सा दिखेगा बस, ज़्यादा नहीं। देखेंगे एक लाइनिंग पर नज़र आ रहा होगा। मेरा मोबाइल बलरिंग हो गया। ये टी है। अब मैं इसका टैपिट आपको दिखा देता हूँ। ये इस समय हमारी बाइक ये टॉप पे नहीं है, एक राउंड और लेना पड़ेगा लगता है। दोस्तों अभी यहाँ पे मैंने पिस्टन टॉप दिखाया था, टॉप वहाँ पे है, यहाँ पे भी टी दिख रहा है, लेकिन फिर भी ये गाड़ी अभी टॉप पे नहीं आई है, क्योंकि टॉप पे जब आ जाएगी बाइक तो हम जब इसको मैं यहाँ से घुमाऊँगा तो हमारे चिड़िया जो है, चिड़िया हिलना नहीं चाहिए। देख सकते ये हिल रहा है, इससे पता चल रहा है कि ये गाड़ी टॉप पे अभी नहीं है। तो एक राउंड और मैं दोबारा घुमा के चेक कर लेता हूँ सब कुछ। अब दोस्तों देख सकते मैं इसे जब घुमा रहा हूँ तो इसका जो है ये चिड़िया नहीं घूमेगा, तो यानी कि ये हमारा टॉप पे है परफेक्ट इस समय। तो मैं आप टैपिट हिला के दिखा दूँ आपको, ये पूरा हिल रहा है। इसमें दिखेगा आपको, हाँ दिख रहा होगा, देख सकते पूरा चाल है इसके अंदर अप डाउन का। ऐसे इस साइड में भी है। टाइट कर देता हूँ, जो कि 8 नंबर का रिंच रहेगा, 9 नंबर लगेगा। इसको ओपन करना है, फिर इसकी मदद से हमें ऊपर का ये जो हिस्सा दिख रहा है इसे टाइट कर देना है। बाइक जब चलाने पे काफ़ी ज़्यादा आवाज़ कर रहा था, किट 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 इस प्रकार का आवाज़ आ रहा था। इसमें से हल्का सा टाइट लूँगा इसे, ज़्यादा नहीं। अब इसे हाथ से हिला के चेक कर, उसको किटकिटा दिए हैं, एकदम फाइनल कर दिए। इस कंप्रेसर मुझे चेक करना पड़ेगा, चीज़ मुझे ध्यान रखना है कि ज़्यादा बाइक टैपिट भी टाइट ना हो, नहीं तो स्टार्टिंग का प्रॉब्लम आने लगेगा इसमें। एक तो बैटरी किक है नहीं, जो किक मार के स्टार्ट करने सेल्फ से दिक्कत हो जाएगा। इतना चाल बहुत है। ये टाइट हो गया पूरा फर्स्ट क्लास। अब इसके अंदर चेकर चाल ली है, साइड का पिले है और इस साइड का भी यही काम मुझे करना है थोड़ा, क्योंकि जगह नहीं है साले, पता नहीं क्या बनाते हैं भाई। मैं कंपनी में अगर चला जाऊँ ना 3 का मैं रेल बना दूंगा। दोस्तों मैंने इसे अच्छे तरीके से दोनों टैपिट को एडजस्ट कर लिया है। अब मैं पूरा फिटिंग कर लेता हूँ बाइक को और उसके बाद आपको स्टार्ट करके दिखाता हूँ। दोस्तों हमने बैटरी का वायर भी जोड़ दिया, यहाँ पे तार भी इसका लगा दिया, टैंक का पूरा फिटिंग भी मैंने कर दिया बाइक का। अब चाबी ऑन करके एक बार इसको स्टार्ट करता हूँ, देखता हूँ गाड़ी का फ्लो वगैरह सब रुक रहा है कि नहीं। ये टैपिट अगर ज़्यादा टाइट हो जाएगा तो दिक्कत करेगी बाइक, है तो मैं कन्फर्म बता रहा हूँ। या फिर जो कि कस्टमर को आवाज़ पसंद नहीं आ रहा था, इस वजह से मैंने टाइट किया था। देखते हैं जितना टाइट किया हूँ उस पर क्या कंडीशन है। प्लग का कैप भी लगा दिया हूँ। सेल्फ बाइक स्टार्ट है। अब बाइक के अंदर देख सकते साउंड हो, अब पहले वाला नहीं आ रहा है अभी फ़िलहाल के लिए। हल्का एक्सीलेटर दे के देखते हैं। जो किट किट का टैपिट का हमारा आवाज़ था, अब वो आवाज़ नहीं आ रहा है इसमें।